अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हमारे रिसीवर में एक फ़ॉल्ट था, जो अभी आप देख रहे हैं ना, आवाज़ आ रही है। तो इसमें फ़ॉल्ट था कि ये आवाज़ नहीं दे रहा था। तो इसका मैंने बड़ा आसान हल निकाला है, एक छोटी सी ट्रिक है। तो दोस्तों, मैंने ये एक छोटा सा जंपर लगाया, ध्यान से देखें। तो इस जंपर की वजह से इसकी आवाज़ वापस आ गई है। दोस्तों, बड़े ध्यान से देखें, ये छोटा सा बिल्कुल जंपर है। तो इस जंपर की वजह से आप देख सकते हैं कि इसकी आवाज़ बिल्कुल ठीक हो गई है। तो ऐसी मज़ीद वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अच्छा, ये थोड़ी कंफ्यूजन हो रही होगी। बात ये कि जुम्मे का दिन जब कंप्लीट हो जाएगा, बड़ा आसान सा हल है इसका। तो रात शुरू होगी, वो है शबे मेराज। फिर जो दिन होगा, मैं आपको इसके वोल्टेज चेक करके बताता हूँ। जुम्मा और हफ्ते की दरमियानी जो शब है, ये है शबे मेराज। और अगला जो दिन, ये भी आप देखिए दोस्तों, ये हमारे वोल्टेज हैं। तो मैं फर्स्ट लाइट वोल्टेज कहने लगा हूँ, ये ध्यान से देखिए। पहले 5 वोल्ट होते हैं, तो चेक करें। उसके बाद हमारे ग्राउंड, उसके बाद हमारे 15 वोल्ट होंगे, और उसके बाद हमारे अब 21 वोल्ट होंगे। ये कैसे चेक करें, हमारे पूरे 20 वोल्ट बन रहे हैं। अभी हमारे यहाँ पे जो कितने वोल्टेज हैं देखें। अभी 3/2। ये हमारे रेगुलेटर है, इसके हमारे 1.8 वोल्ट होते हैं। यहाँ पे हमारे 1.1 होते हैं। तो दोस्तों, एक छोटी सी वीडियो है बिल्कुल। तो आप देखें कि अगर आवाज़ का मसला आता है, तो मैं भी जूम करके दिखाता हूँ। तो आपने यहाँ पर जंपर कर देना है। ये देखिए दोस्तों, ये बड़ा आसान सा हल है आपके पास। तो इस तरीके से आप आवाज़ वापस ला सकते हैं। तो ऐसे दोस्तों, मज़ीद वीडियोज़ के लिए आपने हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना है। मैं आपको साथ साथ वीडियो बताता जाऊँगा।